केरल में मूसलाधार बारिश से तबाही की गवाही ये तस्वीरें दे रही हैं। पहाड़ से आई मलबे ने सिर्फ 5 सेकंड में दोनों घरों को मिट्टी में मिला दिया। बारिश के बाद पहाड़ खिसकने की ये तस्वीरें केरल के कन्नूर की हैं। अब जरा ध्यान से इस तस्वीर को देखिए। पहाड़ पर 2 घर दिख रहे हैं, एक गुलाबी रंग का पक्का मकान और दूसरा मकान थोड़ी और ऊंचाई पर है। लोगों को बड़ी अनहोनी का अंदेशा है, इसीलिए लोग घरों को छोड़कर नीचे आ गए हैं। तभी ऊपर से मलबा आने लगता है। रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी वर्दी पहने एनडीआरएफ के जवान भी नीचे मौजूद हैं। पहाड़ से प्रलय गिरता देख लोगों की सांसें थम जाती हैं, चीख पुकार मच जाती है। सबसे पहले गुलाबी मकान का टूटकर गिरना शुरू होता है। हाथों में छाता लिए लोगों में भगदड़ मच जाती है, कैमरा हिलने लगता है। पहाड़ से आने वाला मलबा पेड़ों को जड़ों से पतले सरकड़े की तरह उखाड़ फेंकता है और उसके बाद 1 सेकंड में ही पहाड़ से आया प्रलय दोनों मकानों का नामो निशान मिटा देता है। मूसलाधार बारिश और भूस्खलन से केरल के ज्यादातर हिस्सों का हाल कन्नूर जैसा ही है। देखिए पानी कैसे सड़क को कटार की तरह काट रहा है। सड़क पर खड़े लोग सैलाब की इस तांडव लीला को देख रहे हैं। कुछ सेकंड में ही पानी ने भीतर ही भीतर अपने लिए रास्ता बना लिया। पानी के प्रहार को दूर से देख रहे लोग सन्न थे। देखते ही देखते सैलाब ने पूरी सड़क काट दी। अब आपको दिखाते हैं कि पानी का रौद्र रूप आया कहां से। दरअसल इडुक्की डैम से पानी छोड़ा गया, ये उसी की तस्वीरें हैं। प्रचंड वेग से जब डैम से पानी निकला तो लोगों के चेहरे चमक गए। लोगों ने बहुत दिनों पर इस तरह से डैम से पानी छोड़ा जाता देखा, बिल्कुल दूध की तरह सफेद पानी। डैम से छोड़े गए पानी का रौद्र रूप लोगों को सबसे पहले सड़क पर दिखा, जब पानी ने कुछ सेकंड में ही कंक्रीट की सड़क को काट दिया और सड़क के दूसरे किनारे छाते लगाए लोग दम साधे इस तबाही को देखने को मजबूर थे। पेरियार नदी में बढ़ रहे पानी को देखते हुए कोची एयरपोर्ट को कुछ देर के लिए बंद करना पड़ा। पानी एयरपोर्ट के ऑपरेशन एरिया में पहुंच गया, जिससे विमानों की आवाजाही कुछ देर के लिए प्रभावित हुई। एयरपोर्ट पर तुरंत बड़े बड़े पंपों के जरिए पानी निकालने का काम शुरू हुआ। उसके बाद दोबारा हवाई सेवाएं शुरू की गईं। एयरपोर्ट अधिकारियों को डर है कि पानी कभी भी घुसपैठ कर सकता है, इसलिए लगातार मौसम के मिजाज और पेरियार नदी के जलस्तर पर नजर रखा जा रहा है। केरल में लोग इस वक्त भयंकर जल त्रासदी झेल रहे हैं। राज्य में बारिश और भूस्खलन से अब तक 26 लोगों की जान जा चुकी है। कई जगह सड़कें बह गईं और रेल सेवाएं भी प्रभावित हुई हैं। यहां तक कि आसमानी आफत को देखते हुए कई जिलों में स्कूल बंद कर दिए गए। सूबे के हर हिस्से में जल प्रलय से सिर्फ और सिर्फ तबाही की तस्वीरें दिख रही हैं। स्टेट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक इडुक्की में 11, मलापुरम में 5, कोझिकोड में 1, वायनाड में 3, पलक्कड़, एर्नाकुलम और कन्नौर में 2-2 लोगों की मौत हो गई है। सेना को भी केरल में बाढ़ और बारिश में फंसे लोगों को बचाने के काम में लगा दिया गया है। एनडीआरएफ की टीमें पहले से ही सैलाब और मलबे में फंसे लोगों के रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी हुई हैं। केरल में कुदरत के क्रोध ने बाढ़ और बारिश से निपटने के तमाम इंतजामों को एक बार फिर बहुत बौना साबित कर दिया। अब आम आदमी दोनों हाथ जोड़कर यही प्रार्थना कर रहा है, प्रभु अब रहम करो, क्या सब खत्म करके ही मानोगे।